हेलो फ्रेंड। मुझे हिंदी नहीं आती लेकिन मैं हिंदी में बोलने की कोशिश कर रही हूँ क्योंकि मेरा बहुत सी सब्सक्राइबर है जिसे बंगाली भाषा नहीं आती। इसे देख रही हो, इसका नाम है लाली। मैं प्यार से इसको लालू कह के पुकारती हूँ। ये मेरे घर के बाजू में ही रहते हैं। जब टाइम मिलता है तो इसको लेकर वीडियो बनाती हूँ। डेली खाना नहीं दे पाती, जब जितना हो सके खाना देने की कोशिश करती हूँ। अगर घर में चावल ख़त्म हो गई तो इसको बिस्कुट देती हूँ। बहुत सी लोग हैं जो बाहर से डॉग खरीद के लाते हैं, लेकिन उनको उनके पीछे तो बहुत पैसा खर्च करना पड़ता है, लेकिन इनके पीछे तो कुछ भी नहीं खर्च करना पड़ता है। लेकिन इसको मतलब इंसान देख नहीं पाती, देखते ही भगा देता है, मारते हैं, खाना नहीं देते हैं। इसलिए मैं उनको एक ही बात बोलना चाहती हूँ, अगर हमारा घर में जो खाना बनता है उसमें से थोड़ा सा दे दूँ इनको, तो क्या हमारा खाना में कम पड़ जाएगा?